इधर तो मेरा ट्रॉली है और इसमें मिट्टी लोड की है और इसका ट्रैक्टर कहाँ है मुझको दिखाई नहीं दे रहा है। और इधर तो हल्क है और उधर जेसीबी है। चलो हल्क से पूछते हैं क्या हुआ। हल्क क्या हुआ? अरे मैं इधर मिट्टी लोडिंग करने के लिए आया था, लेकिन शेर आके हमला कर मेरा सभी ट्रैक्टर को लेके चला गया। अरे कोई बात नहीं, तो हम कौन सा ट्रैक्टर से जाएंगे? वो ट्रैक्टर से जाएंगे, लेकिन ये ट्रैक्टर तो पलट गया है। चलो इसको सीधा कर देते हैं और तुमको हम इस ट्रॉली में बैठा देंगे। चलो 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 बैठ जाओ सब मैन बैठ जाओ। चलो स्पाइडरमैन सर बैठ जाओ। अरे स्पाइडरमैन तो लटक जाता है। और एक तो हल्क है, छोटा वाला हल्क, इसको भी बैठा दिए हैं और ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। चलो ड्राइवर भाई साहब चलो। अरे यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो एक टाइगर है। ये तो किस गाड़ी को कब्जा करके रखा है और इधर कब्जा करके रखा है। कौन सा गाड़ी को कब्जा करके रखा है? चलो हम इसको साइड करके देखते हैं। अरे ये तो थार को कब्जा करके रखा है और ये थार को भी। चलो हम हल्क से इसको बहुत पीटते हैं। नहीं, हल्क ड्राइवर तो अब बोला नहीं पिटेगा, तो हम चलते हैं उधर। चलो अरे यहाँ पर तो क्या है? ये कौन सा गाड़ी हो सकता है? ये तो रेसिंग कार है और यहाँ तो जानवर है और ये तो ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर का टायर। हिंदुस्तान ट्रैक्टर का तो टायर मिल गया है और ट्रैक्टर मिलेगा तो हम उसमें अटैच कर देंगे। चलो लोड कर लेते हैं। और ट्रैक्टर भाई साहब चलिए ट्रैक्टर भाई साहब। अरे यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या है। चलो मिट्टी साइड करके देखते हैं। अरे ये तो एजेंटी ट्रैक्टर है, देखो कितना प्यारा है। और उधर चलते हैं। चलो अरे यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है? ये कौन सा कार हो सकता है? अरे ये भी रेसिंग कार है, देखो कितना प्यारा रेसिंग कार है। इसको इधर रख देते हैं साइड में। और अरे इसका सीट ओपन होता है। चलो इसको इधर रख दे। चलो ट्रैक्टर भाई साहब। अरे यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है? चलो हम इसको उठा के देखते हैं। अरे ये टायर खुल गया है। अरे ये कौन सा गाड़ी का टायर? अरे लगता है क्या हमारा ट्रैक्टर का टायर ये भी हो सकता है। चलो हम अपना एजेंटी ट्रैक्टर में लोड कर लेते हैं। और एक टायर ही छूट गया है, लोड कर लिया है। चलो छतरी भी ले लेते हैं, हमारा ट्रैक्टर का है, हिंदुस्तान ट्रैक्टर का। अब चलते हैं। चलो अरे अरे यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है? ये कौन सा गाड़ी हो सकता है? अरे ये तो प्यारा डंपर ट्रक है। हाँ, इसका छतरी कहाँ है? और इसका टायर भी कहाँ है? चलो रास्ते पर मिलेगा तो हम
अटैच कर देंगे। चलो ड्राइवर हल्के गिर चुका है, हम इस पे बैठा दिया है। अरे यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, लगता है क्या डंपर ट्रक का टायर मिल गया है। और ये हमारे ट्रैक्टर भी मिल गया, देखो मिट्टी में दबा था। चलो हम इसको इधर ही रख देते हैं और इसका टोली भी वही है। और इधर तो एक ठू मिल गया, अब बाकी है 2 ठू का, तो और हम इसमें अटैच कर देते हैं। चलो देखो अटैच हो गया है और हम इसको हम इसको इधर ही रख देते हैं, टोली को लेके आएंगे वहीं से। अब चलते हैं उधर। चलो अरे 2 ठू भी मिल गया है, लेकिन शेर कब्जा करके रखा है। चलो भागो यहाँ से। अब इसको और इसका टायर यहीं पर है, टायर को अटैच कर देंगे। चलो टायर आया, 1 2 3 अटैच हो गया। अब इसका टायर को अटैच करेंगे। हो गया है बच्चों, अब हम चलेंगे एजेंटी ट्रैक्टर। चलो हम अटैच कर देंगे और इसका छतरी यहीं पर भूल गया है और टोली में अटैच कर देंगे। चलो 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 अटैच कर देते हैं। पहले हम इस वाले के अटैच करेंगे। अटैच हो गया है ये वाला का, अब इसका अटैच। और छतरी कहाँ है, छतरी रास्ते पर ही टायर को अटैच कर दिए हैं। अब हम इसमें तो ताला मारता है, चलो ताला मार देते हैं। अब बाय बाय लाइक एंड सब्सक्राइब। राधे राधे।